कोई कोई करीब रेस्टोरेंट नहीं यहाँ पे, वहाँ पे यूज़ कर लो। रेस्टोरेंट है करीब, लेकिन थोड़ा सा दूर है यहाँ से, यहाँ पास किधर है? यहाँ पास नहीं है, दूर है। बता दें, अब मजबूरी बहुत है। यहाँ से आप जाएंगे लेफ्ट, किधर किधर किधर? यहाँ से आप बिल्कुल सीधा जाएंगे, अच्छा सीधा जाएंगे यहाँ आगे, तो फिर आप यहाँ से लेफ्ट हो जाइएगा तो फिर आगे रेस्टोरेंट आ जाएगा वहाँ पर। तो आप क्या कर रहे हैं? मेरा ना खराब है। जाएंगे प्लीज यहाँ से, वो पीक पे आया हुआ काम। ठीक है आप जाएं, स्ट्रेट जाएं बिल्कुल सीधा, अच्छा। लेफ्ट साइड हो जाइएगा, वहाँ से लेफ्ट जाएंगे तो वहाँ पर आपको रेस्टोरेंट